السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى وإنك لعلى خلق عظيم. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أخرجه البخاري في الأدب المفرد. وقال صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. أخرجه أبو داود بسند حسن. تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ رب العالمین نے ہم سب کو اپنی بندگی اور عبادت پیدا کیا، اور اس بندگی کو سمجھانے کے لیے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہماری طرف بعثت فرمائی تاکہ ہم پر حجت قائم ہو جائے. تو ہم اللہ عز و جل کی جتنی تعریف کریں وہ کم ہوگی، ہم کہیں گے اس کی تعریف میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اس کے بعد درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، جن کے اعلی اخلاق کی تعریف اللہ عز و جل نے کی آیتوں میں پیش فرمائی، جو صادق الامین تھے، اللہ کے سچے رسول تھے، اخلاق کے بلند مراتب پر قائم تھے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اس حمد و صلاة برنامج علیہ الصلاة والسلام کے بعد آج 10 رمضان المبارک 1436 ہجری چل رہی ہے، الدروس المهمه لعامة الامه کی تشریح آپ کی خدمت میں اس مسجد عباد الرحمن میں پیش کی جا رہی ہے. جس اس کتاب میں ہم نے جو چار مضمون ہیں ان میں سے دو پڑھ لیے، ایک عقید توحید اور دوسرا فقہ. عقید توحید میں اسلام ارکان احسان اور توحید اور اس کی قسمیں، شرک اور اس کی قسمیں، یہ سب ہم نے پڑھا تفصیل کے ساتھ. اور دوسرا مضمون ہم نے شروع کیا تھا جس میں نماز وضو کے مسئلہ پڑھ لی. آج سے ہم تیسرا مضمون شروع کر رہے ہیں اور اسلامی اخلاق اور آداب. آج پڑھیں گے اسلامی اخلاق، اس کے بعد پڑھیں گے اسلامی آداب. اسلامی اخلاق، عالمین نے قرآن مجید اخلاق تعلیم دی ہے اپنے بندوں کو، اور اللہ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیحہ نے اپنی امت کو اخلاق حسنہ اپنانے کی تعلیم دی ہے. اور جہاں تک اخلاق کا تعلق ہے، جس کو عربی میں خلق کہتے ہیں، اخلاق بھی کہتے ہیں، اردو میں اخلاق کو پکارتے ہیں، کہتے ہیں، اس قرآن مجید کی سے آپ کو جس آیت اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کے بارے میں فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، جو سورہ قلم کی مشہور آیت ہے، بے شک آپ، اللہ کہہ رہا ہے وَإِنَّكَ، بے شک آپ، لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، بلند اخلاق پر قائم ہیں، بلند عظیم اخلاق پر فائز ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ گواہی، اور یہ نبی کون نبی؟ جو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، جو ہمارے نبی ہیں، جن کی زندگی ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے، امت کی طرف، اس دنیا، پوری دنیا کی طرف، تمام انسانوں کی طرف، تمام جنوں کی طرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا گیا تھا۔ یہ صرف عربوں کے نبی نہیں بلکہ ساری انسانیت، ساری جنات کے نبی ہیں، جیسا کہ سلسلے میں آیتیں ملتی ہیں۔ سارے جہاں کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے اخلاق کی تعریف اس میں کی جا رہی ہے کہ آپ بلند اخلاق پر قائم ہیں۔ اس کا مطلب اخلاق اسلامی امر ہے، اللہ رب العالمین کا حکم ہے، اچھے اخلاق اپنائیں۔ یہ تو قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی آیت تھی، حدیثیں بہت ساری آئی ہیں، اس میں سے کچھ حدیثیں آپ کو میں سناؤں تاکہ ہمیں اندازہ ہو کہ اخلاق کی اسلام میں کیا اہمیت۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہیں اور ایمان، مومن مردوں اور مومن عورتوں کی والدہ ہیں، ام ہیں، ٹھیک ہے، ظاہر بات اسلام کی زوجہ اور بیوی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ پہچانتی تھی، گھر میں رہتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور بی بی شوہر کو زیادہ پہچانتی بہ نسبت باہر والوں کے، جو باہر عام طور پر آدمی کا جو وقت ہے وہ کم گزرتا ہے، آدمی کوشش کرتا ہے کہ میں اچھا رہوں باہر، گھر میں کیسا ہے یہ اصل ہے۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا کے بارے میں، خل عن خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں سوال کیا، آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کان خلقہ القرآن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق قرآن تھے۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے، اور ایک روایت میں آیا کہ کیا تم قرآن نہیں پڑھتے ہو؟ قرآن پڑھتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق قرآن کے اخلاق، یعنی قرآن میں جو جو اللہ کی احکام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے، وہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوتی ہے۔ اللہ نے قرآن میں سچ بولنے کے لیے کہا ہے، سچی گواہی دینے کے لیے، سارے اخلاق، امانت داری کا حکم دیا ہے، وعدہ پورا کرنے کا حکم دیا ہے، جتنے اخلاق کی تعلیم اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں دی ہے، احکام نازل فرمائے، وہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسی لیے کیا فرمایا ام المومنین عائشہ، کانا خلق القرآن، قرآن ان کے اخلاق تھے، یعنی جو قرآن میں ہے وہ عملی زندگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ دیکھ لیجیے، ہمارے جیسے نہیں ہے معذرت کے ساتھ، کہ ہم پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں لیکن اس پر عمل ہمارے پاس نہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمل کرتے تھے اور عمل کی اپنی امت کو دعوت دی۔ صحابہ کے بارے میں آتا ہے، سلف صالحین کے بارے میں 10 آیتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتے، سمجھتے، یاد کرتے، عمل کرتے، اس کے بعد اگلی آیتیں، سبحان اللہ، یہ تھا ان کا قرآن سے تعلق۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام کے اخلاق سب سے اچھے تھے، اور اخلاق کی اہمیت اسلام میں اس طریقے سے بھی آپ دیکھیے، امام بخاری رحمۃ اللہ کی ایک مشہور کتاب ہے الادب المفرد، ایک مشہور کتاب سارے لوگ جانتے ہیں، وہ ہے اس کا لمبا نام ہے اور مختصر نام صحیح، لمبا، الکتاب الجامع الصحیح المسند یا المستند من اخبار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننه وایامه، صحیح بخاری کا پورا لمبا نام ہے لیکن مختصر صحیح بخاری، صحیح بخاری۔ اس کے علاوہ ایک اور ایک کتاب ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی، الادب المفرد، اس کتاب میں یہ حدیث لائے ہیں، اور یہ صحیح سند سے ہے، مسند احمد میں بھی ہے اور حاکم میں بھی ہے یہ روایت۔ کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بعثت لأتم کارم الاخلاق، اس لیے نبی کر بھیجا گیا ہے کہ اخلاق کو سکھاؤں، اخلاق کو پورا کروں، بتاؤں اخلاق کیا ہیں، اتمام اس کا، بتاؤں کہ اخلاق کیسے ہونے چاہیے۔ کوئی شک نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام نے اپنے حق و ادا کیا اور ہم تک اخلاق حسنہ پہنچا دیا۔ یہ اور بات ہے کہ مسلمان ان اخلاق پر عمل کر، ان اخلاق کو اپنائے ہوئے ہیں، بعض یا بعض نہیں اپنائے ہوئے، یا اکثر اپنائے ہوئے، اکثر نہیں اپنائے ہوئے، یہ الگ موضوع ہے۔
लेकिन इसमें शक नहीं है, अल्लाह वही है किताब और सुन्नत से साबित, वो नहीं जो हमारे अपने कल्चरों ने या अपने कल्चर में हमने उसको अच्छे अखलाक किया है। अच्छे अखलाक वही हैं, जब भी कहा जाएगा अच्छे अखलाक किताब और सुन्नत से साबित, जो किताब और सुन्नत से साबित नहीं है वो अच्छा, क्योंकि नबी आज़म की बहस इसलिए हुई थी कि आप अखलाक की तालीम दें। अगर कोई ये समझता है कि अम्मी के पैर पड़ना अच्छे अखलाक है, हम देखेंगे कि किताब और सुन्नत से साबित है या नहीं है, अगर साबित नहीं है तो वो अच्छे अखलाक नहीं। अगर कोई ये समझता है, मिसाल छोटी सी, कि बड़े आए तो छोटे उठ जाएं, उठकर मिलें, उठने को अच्छे अखलाक समझता है, बैठने को बदअखलाक समझता है, हम इसको किताब और सुन्नत की तराजू में तोलेंगे। कुरान और हदीस अगर इसका सबूत है तो हम कहेंगे सही है बुजुर्ग जो कह रहे हैं, अगर नहीं है तो हम कहेंगे नहीं है। तो पैमाना क्या हुआ? किताब और सुन्नत, हमारी अपनी सोच नहीं। मेरी नजर में यह है कि मैं बड़ा हूं, बच्चा बैठा हुआ है, मैं आया तो उठना, मैं अगर गली में से जाऊं, बच्चा गली में बैठा हुआ तो उठना, उठ के सलाम अलैकुम बोलना, मैं तो हाँ, अरे भाई बहुत प्यारा बच्चा है, वो फारूख साहब का बेटा है ना, वो छोटा, जब देखो उठ के सलाम करता, मेरी नजर में वो बहुत अच्छे अखलाक वाला। इधर अब्दुल्ला बैठा हुआ है, बच्चा किसका? जुबैर भाई का बेटा, ऐसी नामा है ये, कोई जुबैर भाई है नहीं, मिसाल दे, वो बच्चे को हदीस मालूम, उठ के उठना नहीं बल्कि किसी की ताजीम, वो बच्चा इल्म है, वो बैठता, जो जाए तो उन्हें सलाम भी नहीं करता, उन्हें इंतजार करता, चीचा सलाम करे तो मैं भी जवाब दे तुम्हें, अरे इल्म है ना भाई, गुजरने वाला बैठने वाले पर सलाम करेगा या बैठने वाला गुजरने वाले पर सलाम करेगा? अखलाक इस्लाम से देखेंगे हम। मेरी नजर में यह है कि नहीं भाई, मैं बड़ा हूं, मैं जा रहा हूं, उन्हें बैठा हुआ है अब्दुल्ला, उन्हें मेरे को बोलना अस्सलाम वालेकुम भैया बोलो। इस्लाम में क्या है? गुजरने वाला बैठने वाले। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे खेलते थे, नबी अलैहिस्सलाम सलाम से बढ़कर कोई है, जाते हुए सलाम करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अखलाक से ये वो या वो, मेरी नजर में या शरीयत की नजर में? मैं एक बात बताऊं शॉर्टकट, हर चीज को इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखना, क्योंकि हम मुसलमान हैं। अरे नहीं भाई हमारे पास नहीं, हमारे पास क्या है? हैदराबादी कल्चर साइड में जेब में वहां रखो, अंदर वहां, बंबई का कल्चर वहां रखो, कलकत्ता का कल्चर वहां रखो, दिल्ली का कल्चर वहां रखो, वी आर मुस्लिम्स, वी हैव टू फॉलो द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ इस्लाम। हमारी भी आती थोड़ी बहुत इंग्लिश, हमको कुरान और हदीस पर अमल करना है। एनी वेयर इन द वर्ल्ड, मैं कहीं भी रहूं, आई एम द मुस्लिम, आई हैव टू फॉलो, आई शुड हैव टू, आई शुड नहीं, आई हैव टू फॉलो, शुड नहीं आता, नहीं वो भी आता, अलग आता। बहरहाल अरबी ग्रामर से इंग्लिश ग्रामर में, हम अरबी ग्रामर पढ़ा है ना, वो जो स्टूडेंट्स थे जुदा में, तो बोलते अरे सेम ऐसी छे इंग्लिश ग्रामर, आपको थोड़ा पुश करे तो आपको पूरी इंग्लिश आ जाती है, बोल के शागिर्द बोले थे ऐसा। खैर हमारे को शौक नहीं, इंग्लिश में करो तकरीर, उर्दू में करो, असल चीज किताब और सुन्नत लोगों के सामने तक पहुंचाना है, बस उर्दू तेलुगू बंगाली मराठी किसमें भी, उससे कुछ नहीं होता, असल चीज सही इल्म लोगों तक पहुंचा दो, बस अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह खुश हो जाए, ये चाहिए। समझ में? नो फेम, नो पॉपुलरिटी वगैरह। चलिए तो अच्छे अखलाक का हम पैमाना क्या है? किताब और सुन्नत। अब वो बच्चा अब्दुल्ला यहां से गुजरा मैं, तो उसने मुझे सलाम नहीं किया, मेरी नजर में ये बदतमीज बदअखलाक है, मैं बड़ा गया, वो जुबैर साहब का बेटा बैठा हुआ था, देखा भी उन्हें मेरे को, हम उस बैठ गए, ऐसी ऐसा दिख रहा था, उन्हें इंतजार कर रहा मेरे सलाम का, और वो सही था, लेकिन मैंने उसको समझा नहीं। तो इस्लामी अखलाक कुरान और हदीस की रोशनी में होने चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम ने तालीम दी अखलाक की, तो वही तालीम है जो कुरान और हदीस से साबित है, चाहे हम उस पर अमल करें या ना करें, हमारी नजर में। तो मैं वो कह रहा था शौर, हर चीज को इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखना, मसले को, हमारे पास वाला मसला, हमारे पास मतलब हम, हमारे पास, व्हाट डू यू मीन बाई हमारे पास? इस्लाम तो इस्लाम से देखो, अगर नहीं तो हमारे पास नहीं होता। आप समझ रहे ना, कल्चर डिफरेंट होता है, तकाफतें अलग होती हैं, तौर तरीके अलग होते हैं, लेकिन मुसलमान को यह हुक्म दिया गया है कि तुम दुनिया में कहीं भी जिंदगी गुजारो, तुम इस्लाम पर अमल करना, सही है नहीं? और इस्लाम पूरी दुनिया के लिए है, क्यामत तक के लिए। ऐसे नहीं भाई यहां नहीं चलता वो इस्लामी अखलाक, ऐसा नहीं चलता भाई, इस्लाम सारी दुनिया के लिए है, क्यामत तक के लिए है, नहीं पहले था होगा, आजकल नहीं है। जैसे किसी ने कहा, अल्लाह हिदायत दे उसको, चेन्नई में किसी ने कहा था मुझसे, मद्रास में, वो जो कुंवारी लड़की से इजाजत लेने के बारे में जो इस्लाम में आया है ना हदीस में, शादी के मौके पर, वो शुरू में था बच्चियां शर्माते थे, खामोश बैठ जाते थे, आजकल बच्चियां शर्मो हया वाली नहीं है, तो आज जो है उस हदीस पर अमल नहीं होगा, वो हदीस उस जमाने के बच्चियों के लिए थी,
आज नहीं, आज बोलना पड़ेगा बच्ची को, जी मुझे ये रिश्ता मंजूर है बाबा, नहीं मुझे रिश्ता मंजूर नहीं है ऐसे। मैंने कहा ये कहां से ला लिया आप हदीस, क्या उस जमाने के लिए? नहीं, किताब और सुन्नत क़यामत तक के लिए है, कुरान क़यामत तक के लिए उतारा गया है, नबी अलैहिस्सलाम की हदीसें क़यामत तक के लिए हैं। हम ये नहीं कहेंगे उस जमाने में बच्चियां अलग थी, आज की बच्चियां अलग हैं। बच्चियां अलग हो सकती हैं, दीन अलग नहीं होगा, इस्लाम इस्लाम रहेगा, कुरान कुरान रहेगा, हदीसें हदीसें रहेंगी, अमल करना सबके लिए जरूरी होगा क़यामत तक। चलिए देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक हदीस में यह आया, अकमलुल मुमिनीन ईमानन अहसनहुम खुलुका। ये तिर्मिदी और अबू दाऊद की हसन सनद की हदीस है, जो कि मतलब काबिल कबूल, जिसको कहते हैं सही के बाद का दर्जा, अलमुहिम। तो इस हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सबसे मुकम्मल मोमिन वो है जिसके अखलाक सबसे अच्छे हों। इसमें अखलाक की फजीलत अहमियत मालूम होती है। सबसे कामिल मोमिन, कामिल मोमिन मतलब मुकम्मल, कंप्लीट मोमिन, इसका मतलब नाकिस भी हो सकता है। और ये बात मालूम है कि ईमान बढ़ता भी है घटता भी है, नेकियों से बढ़ता है गुनाहों से घटता है। रमजान में ज्यादा होता है, शव्वाल में, रमजान में ज्यादा नहीं है। ये देखिए तरावी के बाद का मंजर, चलिए शव्वाल की फजर में दिखाइए आप मुझे, शव्वाल की शाम में दिखाइए, शाम के बाद एक दर्स देंगे, बैठेंगे, देखिए समझ में आ रहा। ईद के दिन फजर में दिखाइए, दूर क्यों जा रहे? वो जो 29वें रमजान या 30वें रमजान को तरावी में शरीक थे, वो प्यारे प्यारे मुबारक चेहरे ईद की फजर में क्यों नजर नहीं आते? समझ में आ रहा है? आज मैं वहां कहा सन सिटी में बोल के आया एक बात, क्या हम रमजान के मुसलमान बन गए? रमजान में अल्लाह की इबादत करना, रमजान है भाई, अरे रमजान है, क्या मतलब रमजान है? शव्वाल में नहीं, हर महीने में अल्लाह की इबादत करना। सलफ सालहीन में पूछा गया किसी से, आपका क्या ख्याल है उन लोगों के बारे में जो रमजान में अल्लाह की इबादत करते हैं उसके बाद छोड़ देते हैं? उन्होंने फरमाया बिसल कौम ला यारिफून अल्लाह इल्ला फी रमजान, ये बुरे लोग हैं, गंदे लोग हैं, ये अल्लाह को सिर्फ रमजान में पहचानते हैं, जबकि अल्लाह सारे महीनों का रब है। चलिए ये एक हदीस है, इसका मतलब सबसे मुकम्मल मोमिन वो होगा जिसके अखलाक सबसे ज्यादा होंगे। इसी तरीके से हाकिम की एक सही हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अफ़ज़लुल मोमिनीन, सबसे अफजल मोमिन वो है अहसनहुम खुलुका, जिसके अखलाक सबसे अच्छे हैं। और प्यारे नबी अलैहिस्सलाम अपने रब से जहां बहुत सारी चीजों की दुआएं करते थे, वहां अच्छे अखलाक की भी दुआ नबी अलैहिस्सलाम की होती थी, जिसे कि हाकिम की रिवायत है, जिसमें नबी सल्लम की दुआ आई है अल्लाहुम्मग़फिरली ज़ुनूबी व खताया पूरी दुआ है जिसमें वज़ू से मुतालिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अच्छा अमल और अच्छे अखलाक में अपनो, इसकी मुझे तो हिदायत दे, और बुरे अखलाक बुरे अमाल से मुझे महफूज रख, मुझे बचा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से क्या किया? दुआ की अच्छे अखलाक की। इसी तरीके से एक हदीस सुन लीजिए और अंदाजा लगाइए अखलाक का क्या मुकाम है इस्लाम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अनज़ईमुन बिबैतिन फी अहलिल जन्नत लिमन हसन खुलुक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं, नबी सल्लम फरमा रहे हैं मैं जन्नत में एक महल, जन्नत अहलिल जन्नत क्या बोलेंगे उसको, जन्नत के ऊंचे दर्जे में, जन्नत के ऊंचे दर्जे में एक महल की जिम्मेदारी लेता हूं उस इंसान के लिए जिसने अपने अखलाक अच्छे किए। कितनी बड़ी बात है, और की जाए। नबी सल्लम कह रहे हैं मैं जिम्मेदार हूं, नबी सल्लम फरमा रहे हैं मेरे जिम्मे है, मैं जिम्मेदारी लेता हूं एक महल की, कहां? जन्नत के आला में, क्योंकि जन्नत आला जन्ना असफल जन्ना, जन्नत की ऊंचाई में, जन्नत बहुत बड़ी है उसके ऊंचे हिस्से में, ठीक है, एक जन्नत की एक महल की मैं जिम्मेदारी लेता हूं। किसके लिए? उस उम्मती के लिए जिसने अपने अखलाक को अच्छा किया। बहुत बड़ी बात है, नबी सल्लम जिम्मेदारी ले रहे हैं महल की, जन्नत में नहीं चाहिए महल, और नबी सल्लम जिम्मेदारी लिए मतलब पूरी करेंगे नहीं करेंगे, शर्त किसके किसके लिए? लेकिन उसके लिए जिसके अखलाक अच्छे हैं। नबी अलैहिस्सलाम से एक और एक हदीस, नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया अक्सर लोग किस वजह से जन्नत में दाखिल होंगे, आपने फरमाया तक्वल्लाह व हुस्नुल खुलुक, अल्लाह के तकवे से, यानी अल्लाह के खौफ अल्लाह का डर ज्यादा था, तकवे की वजह से ज्यादा लोग जन्नत में जाएंगे। दूसरा अच्छे अखलाक, ये भी तिर्मिदी और इब्ने माजा की सही हदीस है। एक और एक हदीस सुन लीजिए,
उसके बाद हम अखलाक हसना क्या है शुरू करेंगे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन्ना मिन अहब्बिकुम इलैया व अक़रबिकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामा अहासिनुकुम अखलाका। ये भी तिर्मिज़ी की सही हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाया कि मेरे नजदीक, देखिए रसूल अल्लाह फरमा रहे हैं, तुम में सबसे महबूब उम्मती, मेरे नजदीक तुमसे सबसे महबूब इंसान और क़यामत के दिन मेरे सबसे करीब बैठने वाला वो होगा जिसके अखलाक सबसे अच्छे होंगे। क्या ख्याल है आपका? दो बातें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा मोहब्बत करेंगे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज्यादा करीब बैठेंगे। हमें से कोई है जो ये चाहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे मोहब्बत करें? जी हाँ, सब चाहते हैं। सब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीब बैठे, दूर नहीं, करीब। किसकी ख्वाहिश नहीं होती है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब बैठना? सब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छे अखलाक करो, ये दोनों चीजें हो जाएंगी। से मालूम हुआ अखलाक हसना की इस्लाम में क्या अहमियत है। आइए अखलाक हसना क्या है हम उनको सुनते हैं इंशाल्लाह। कबल इसके कि उसको सुने, हम कल मैंने जो है वजू तोड़ने वाली चीजें बताई थी कल आखिर में, उनमें से कोई दो जिक्र कीजिए। कोई सीधा हाथ उठाइए, उठिए। वजू किन किन चीजों से टूटता है, उनमें से कोई दो चीजें जिक्र कीजिए। जी आ जाए, दो बस। उर्दू इंग्लिश कौन सा? तौहीद की किताब होना लीजिए, पढ़िए उसको इंशाल्लाह। इसी तरीके से नींद जिससे वजू टूट जाता है, जो कल हमने पढ़ा, क्या है उसकी हकीकत या उसकी तफसील क्या है? जी भाई, यस, हर नींद से ऊंग वगैरह क्या मसला क्या है? गहरी नींद में उसको नहीं मालूम क्या चीज नहीं मालूम, तो उससे वजू टूटेगा। अच्छा, इसका आपके कहने का मतलब अगर ये भी है तो आप बोलिए हाँ ये भी है, ऊंगने से वजू टूटता है। आई उर्दू जाकल्ला, तीन चीजें, इसके अलावा और किस चीज से वजू टूटता है? आइए, बस ऊंट का गोश्त खाने से, बकरी का, मुर्गी, तीतर बटेर, क्यों बता सकते आप? किताब तो दे दिया मैंने, फिर भी कुरान और सुन्नत से साबित हुआ। ठीक, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंट का जिक्र किया तो ऊंट से ही वजू टूटेगा, बकरी का जिक्र नहीं किया। अच्छा, अच्छे अखलाक के मुतालिक अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या है सवाल, क्या जज्बा है सवाल सुनने से पहले हाथ उठा रहे हो। अभी मैंने थोड़ी देर पहले जो जिक्र किया था उसको छोड़कर मैं एक ऐसी चीज के मुतालिक सवाल करूंगा जो मैंने जिक्र नहीं किया। जवाब देंगे आप? फिर क्यों हाथ उठा? अभी थोड़ी देर पहले जिस चीज का जिक्र हुआ उसमें कुछ हदीसें पेश की गई थी, एक आयत मैंने कुरान मजीद की एक आयत पेश की थी, वो आयत किसको याद है? याद है, पूछिए। आइए, इसका तर्जमा किसको याद है? उठिए, उर्दू ले लिया ना, आती ना घर? आइए, बहुत सही, उर्दू इंग्लिश, उर्दू। चलिए और से सुनिए, हाँ इनाम है बीच में। अखलाक में से सबसे पहली चीज मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह जिक्र करते हैं, अस्सिद्क, सच्चाई, सच बोलना। क्या ख्याल है आपका? ये अखलाक है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिकीन, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाना। इसके साथ होना इसका मतलब सच्चे लोग अच्छे लोग हैं, इसीलिए अल्लाह ने कहा ईमान वालों के क्यों तुम सच्चे बन के रहना, सिद्क। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस जो सही बुखारी सही मुस्लिम में है, मदरसे में पढ़े थे हम, वो हदीस क्या है? इन्नस सिद्क यहदी इलल बिर व इन्नल बिर यहदी इलल जन्ना व इन्नर रजुल लयस्दुक हत्ता युक्तब इंदल्लाही सिद्दीका। यकीनन सच्चाई नेकी का रास्ता दिखाती है, यकीनन सच्चाई नेकी का रास्ता दिखाती है और नेकी जन्नत का रास्ता दिखाती है।
आदमी सच बोलता रहता है बोलता रहता है, यहां तक कि अल्लाह के पास सच्चा शुमार किया जाता है, सच्चा लिखा जाता है। क्या मालूम हो इससे सच्चाई की अहमियत? सच बोलना मालूम, ये ग्लास है ये सच है झूठ है, ये घड़ी है, तो समझाने के लिए बोल रहा हूं झूठ नहीं बोलना, ये घड़ी है सच है झूठ है, लफ्ज़ ही मालूम घुमाना। लोग ऐसी ऐसी झूठ बोलते हैं अल्लाह बचाए, दिखता सच रहता झूठ पूरा। सच बोलना ईमान वाले का ये सिफत है। नबी अलैहिस्सलाम सच बोलते थे। एक तिर्मिदी की रिवायत है, अस्सिद्क़ु तुमानीना, सच्चाई से इत्मीनान इंसान को हासिल होता है। सच्चाई पर बहुत सारी हदीसें हैं, ठीक है, और मोमिन की शान यह होती है कि वो हमेशा सच बोलता है। अब्बा के सामने सच, बीवी के सामने सच, बादशाह के सामने सच, सबके सच बोलने वाला। सच से क्या होता है, बाल लोग छुपाते हैं सच को, सच को नहीं छुपाना चाहिए, आप बोलो सच। और दुनिया का सबसे बड़ा सच क्या है, ला इलाहा अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं। आप मुसलमान हैं, आप बोलो मुसलमान है, सच बोलिए, सच अच्छी चीज है, झूठ नहीं बोलना, झूठ हराम है इस्लाम में। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुनाफिक की तीन अलामतें हैं, सुने नहीं हदीस, सुने ना, मुनाफिक की तीन निशानियां हैं। पहली क्या है, इदा हद्दथ कदिब, जब बात करता झूठ बोलता, क्या करता झूठ बोलता। नबी अलैहिस्सलाम ने हदीस में फरमाया, जो उसी हदीस का टुकड़ा है जो थोड़ी देर पहले हदीस बयान की, इन्नल कذिब यहदी इलन नार व इन्नर रजुल लयकذिब हत्ता युक्तब इंदल्लाह कذाबा। आदमी झूठ बोलते रहता है, झूठ की वजह से जो है वो गुनाहों के रास्ते पर जाता है, गुनाह या झूठ जो है इंसान को जहन्नम की राह दिखाती है। आदमी झूठ बोलता रहता है यहां तक कि अल्लाह के नजदीक क्या लिखा जाता है, झूठा। आप ये लफ्ज क्या है, झूठा, अच्छी अच्छी सिफत है। अब देखिए उन्हें झूठा है, अरे नहीं नहीं उन्हें बोलता झूठ, लेकिन उसको सुनना पसंद नहीं है, मेरे को झूठा नहीं बोलना। काफी है यही कि झूठ अच्छी चीज नहीं है, सच्चाई अच्छी चीज है। और सबसे बड़ा झूठ कायनात में क्या है, शिर्क या कुफर, अल्लाह बचा के रखे अल्लाह। अच्छा एक मसला, मजाक से झूठ बोले तो, और झूठ कई होता, मैं एक दो मिसालें दूं झूठ के। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम, कौन है बेटे, बाबा हैं, ऐसा फोन छुपा था, बाबा फोन आया, कौन कौन है पूछ जरा, आप कौन बात कर रहे हैं अंकल, मैं फारूक बोल रहा हूं, बोलो फारूक है, सो गए, बोल सो गए, झूठ है सच है। कितनी झूठ है मुआशरे में, अल्लाह बचा करो, झूठ पे झूठ, झूठ पे अम्मी भी बोलते, वीडियो उठा के, आंटी का फोन है, वो 1000 रुपए जो मांग पूछ रहे थे कब देते, बोले मम्मी घर में नहीं है, बोलो झूठ बोल रहे, मम्मी बोल रहे घर में नहीं है बोल के बोलना, अब्बा बोल रहे सो गए बोलते हैं, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, कैसे झूठ, कहाँ है भाई, मस्जिद है बाथरूम में, पार्किंग में हूँ, कहाँ है उन्हें मालूम है, लंगर उस पे, कहाँ है लंगर उस पे, आ गए आओ बस पार्क कर रहा हूँ गाड़ी, झूठ क्या होता झूठ बोलने से, लिख लिया फरिश्ता, ये अखलाक है, कहा लंगर, अब बोलो मैं लंगर हाउस पे हूं, बोलो क्या होता हूं ना, लंगर हाउस पे है अभी, मार दू तुम्हारे को बोलता हूं, नहीं बोलता, आइए आइए बोल के बोलता हूं, अच्छा वहां पहुंचे लेट हो गया, और लेट हो गया क्या होता, झूठ खाई को, आखिरी सिग्नल पे हूं बोलता, आखिरी इशारे पे बोलता, फर्स्ट इशारे पे रहता, उसका ट्रैफिक बहुत थी बोलता, क्या कर रहे थे आप जाके देख रहे, कहां था, कितनी झूठ है हमारे मुआशरे में, कितनी झूठ, बिजी नहीं है बिजी हूं बोलता, घर पे नहीं है घर पे हूं बोलता, बीमार नहीं है तबियत खराब है बोल के बोलता, आज क्यों नहीं आया आज ऑफिस, आप नहीं सर वो बहुत सर में दर्द दे रहा था, झूठ झूठ झूठ, तुमने आके देखता सर में दर्द है, बोले अच्छा ठीक है आराम करो ये आराम, अरे तो आवाज भी निकालते बहुत लोग, क्या क्या गेमा खेलते मालूम लोग, झूठ सिर्फ झूठ के लिए, मुसलमान झूठ नहीं बोलता, नहीं बोलना झूठ, सच बोलना। और एक झूठ भी, औरतें भी सुने ना सुने, बच्ची की उम्र कितनी है, बोलना मैं को, हम कौन बोलना फिर, हम देखिए हम मैं तालिबे इल्म हूं, हमारे उलमा ने सिखाया कि भाई कौम की सलाह करना, अपनी सलाह करना कौम की सलाह करना, इसलिए मिसालें देना प्रैक्टिकल मिसालें देना, खाली झूठ बोल के आगे बढ़ गए तो हमला तो झूठ नहीं बोल रहे ना, मजाक से बोल रहे हैं, होता बच्ची की शादी के वास्ते उम्र बढ़ाए तो क्या होता बोल के समझते, औरता नहीं बताना, ये झूठ ये झूठ ये झूठ ये सब झूठ है,
बच्ची की उम्र कितनी है 35, लिखे कितने 25। झूठ बोले ऐसे रिश्ते टूट गए आपको मालूम है बच्चे का वाक्य खुद वल्ला वो बच्चे ने चद्दा में मेरे पास बच्चा आके बोला मैं तोड़ दिया रिश्ता इस वास्ते झूठ बोल के शादी करे मेरे से मेरी बीवी झूठ बोले रंग के बारे में झूठ बोले उम्र के बारे में झूठ बोले तालीम के बारे में झूठ बोले कहीं को भाई झूठ क्यों झूठ बच्ची 35 की है 35 लिखो और लिखने की जरूरत नहीं है और वो तो वो बोल रहा हूँ लिखना मत गले वो हराम नहीं है लिखना देखते हसीन जमील उम्र 35 क्या 25 साल फला फला बीकॉम और सोमो सलात की पाबंद शादी के दूसरे दिन ही नमाज आनी पड़ रही शोहर परेशान है तुम्हारे लिखे थे झूठ क्या बोलते सोमो सलात की पाबंद सोम की तो होंगी सलात की पाबंदी नहीं है छोड़ते रहती उम्र खानादारी से वाकिफ वो नहीं आता कहते ये नहीं आता कहते ये नहीं आता पकाने उम्र खानादारी से वाकिफ और उम्र झूठ तालीम झूठ कहा है सर्टिफिकेट बीकॉम लिखे थे ना वाले साहब आपके सब झूठ हसीन और जमील कहते देखे तो कुछ और ही छे कहीं कुछ छुपा रहे रिश्ता नहीं होता सच बोलने से रिश्ता नहीं होता और यही झूठ बाद में सामने आ गया आपके दामाद के तो क्या हैसियत रहेगी सबसे पहले अल्लाह को नाराज किया उसके बाद जो है रिश्तों में जो है दरार पैदा होगी झूठ बोल के कर दिया झूठ बोल के कर दिया मैं बोला था मेरे को ये होना बोल के बोला बच्चा बोल रहा वो चीज आई हुई है सब झूठ क्यों भाई सच बोलो हमारी बच्ची 35 साल की करना है करो नहीं तो करो हमारी बच्ची संवली है करना है करो नहीं तो करो आज के बच्चे गोरी उर्जे बच्चे अच्छे अखलाक वाली चाहते हैं उन्हें बुरे अखलाक कर दो मेरे को अच्छी बच्ची मिलना बोलता हालत ये देखिए अल्लाह ने जोड़े बनाए हैं जोड़ा कहीं नहीं जाता और एक बात बताऊं हदीसों में हदीसों की रोशनी में या इस्लामी तालीमात में से ये नहीं है कि ये भी है कि लड़की वाला जैसे बच्ची है बहन है कोई आप जानते हैं अहले खैर हैं अच्छे लोग हैं उनके सामने पेश करो बताओ आप जाओ बोलो भाई हमारी बहन है अगर आप बहुत अच्छे हैं चाहे तो मेरी बहन से शादी कर लो ऐसा बोलना हमारे पास अरे नहीं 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 ये कभी नहीं हो सकता। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बाप बांधे पढ़िए सही बुखारी उठा के बाप चैप्टर बांधे क्या अपनी बेटी या बहन को अगर आप जानते हैं कोई अच्छे हैं नेक लड़का है उनके घर वालों के पास जाके बोलना हमारे घर में एक बच्ची है देखो हमारी बच्ची ये है अगर आपका बेटा बहुत अच्छा बेटा है आपके भाई बहुत अच्छे भाई हैं आप अगर इंटरेस्ट हैं तो हमारी बहन से हमारी बच्ची से शादी करो बोलना कुछ भी नहीं होता उसमें नहीं बोल के खामोश बैठते उम्र पे उम्र चले आ रही उशाता के पीछे दे रहे उन्हें उसको पैसे लेना है अखबार में डाल दे रहे अखबार हर आदमी शरीफत भी पढ़ना जरूरी है कुछ लोग पढ़ते भी है कुछ लोग पढ़ते भी नहीं जरूरत रिश्ता सब चेक थोड़ी चेक करते संडे का जो लंबा आता नहीं जरूरी नहीं है ना बोलिए जाके और इमाम बुखारी ने बाप बांधा है मैं कह रहा हूं ना झूठ नहीं बोलना बात झूठ की आई है झूठ रिश्तों में नहीं बोलना कभी नहीं बोलना है झूठ जो सच है वो बोलिए हमारी बच्चियों को खाने पकाने कुछ भी नहीं आता कर लेते उसको क्या मालूम वो क्या जाए लड़के मुख्तलिफ चीजें देखते हैं खैर ये भी अलग मौजू है उसमें सबसे ज्यादा चीज जो देखनी चाहिए लड़की में दीनदारी है क्योंकि सूरत शोकेस पे तो रखना नहीं है बच्ची बीवी को सूरत अच्छी मैं बताऊं आप सूरत की मिसाल दे तो बच्चे बहुत भागते हैं सूरत के पीछे खूबसूरत है कैसी है ब्यूटीफुल देखे तो बोलना तुम्हारी बीवी सबसे अच्छी है पूरे हैदराबाद में इतनी प्यारी बीवी है जबान खतरनाक चाल चलन खतरनाक झूठी पकाने में सही नहीं खिदमत में नहीं सूरत देखे तो खुश हो जाना क्या करते शोहर क्या करता मानो खूबसूरत खूबसूरत बोल के कह लेता एक दिन दो दिन कपड़े इस्तरी नहीं करती बोली ना खरीद कर जबान गंदी खतर परेशान हो जा रहा उन्हें जबान गंदी है खूबसूरत होना बोला खूबसूरत भी सीरत नहीं है उसके पास अखलाक नहीं है उस लड़की में लेकिन सूरत बहुत अच्छी है क्या करेंगे बोलो जबान गंदी है झूठ बोलती है माँ बेटे को लड़ा रही परेशान अम्मी बोलते तुम्हारी बीवी बोली अरे जाके बोले मैंने बोली झूठ बोल रहे तुम्हारे अम्मा अरे ये क्या खूबसूरत कुलाया अभी मैं बोल के परेशान इससे काली अच्छी थी बोलता हूँ अखलाक वाली होना अखलाक होना सूरत को देखते सीरत नहीं देखना इसलिए क्या सूरत नहीं देखना अच्छी है ठीक है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं देखो सूरत असल उसको मेयार ना बनाए निकाह के सिलसिले में सीरत को मेयार बनाए क्योंकि जिंदगी गुजारना है या रखना है खाली ऐसा देखना है खाली रोजाना के देखने के लिए बीवी बुलाते खाली जिंदगी लाइफ पूरी उठना बैठना कभी आपकी बीमारी है कभी बीवी की बीमारी है कभी सफर है कभी हजर है कभी पैसे हैं कभी नहीं है मसाइल है जिंदगी है लाइफ गुजारनी है लाइफ पार्टनर बोलते हैं ना इंग्लिश में उसको तो पार्टनर बनने के लिए अखलाक होना उसके पास बहुत जरूरी है। बहरहाल झूठ से बचिए हम सब बचे झूठ से झूठ ना लड़के के बारे में झूठ बोलना हमारा बच्चा बाहर जो है 10,000 रियाल कमाता जाके देखे तो 3,000 रियाल कमा रहा फैमिली वीजा है बोल रहा बहुत बड़ा बड़े कंपनी में है उन्हें क्या है मालूम कंपनी में उन्हें ड्राइवर है क्या बोले बहुत बड़े कंपनी में क्या है
जो सच है बोलो, ये है वो है, बच्चे के बारे में झूठ, बच्ची के बारे में झूठ, झूठ किसी चीज के बारे में नहीं बोलना। हम फलां के बेटे हैं, आप बेटे हैं बोलिए बेटे, हम फलां फलां हैं, हमारी फलां फलां है जायदाद, लोग झूठ पे झूठ, इतनी झूठ है मार्केट में, अल्लाह बचाए चीजों में झूठ, कैसे ये कितने का है भाई, वो जरा होना है वहां मस्जिद का, उसको ये देखो चाइना क्या है, नया है ये, कुर्ता भी नहीं मार को, कितने का असली है, बल्कि बोल रहा अच्छा असली है कितने, 50 रुपए, 50 रुपए नहीं ज्यादा है महंगा, 30 से दे दो ना, अरे रखने के लिए टेबल पे, मैं खुद ने खरीदा 30 में, आपों के साथ झूठ बोल दिया, 15 रुपए में खरीद के लाया, ऐसा करेंगे। पेन, पेन चाहिए भाई, हाँ जरा अच्छा पेन बताइए, हाँ अच्छा पेन, क्योंकि बस पेन आजकल सही नहीं आ रहा, मैं अच्छा आपको अच्छी क्वालिटी का ना लाम याद, अच्छा पेन ला लिख रहा हूँ, ये लीजिए जबरदस्त पेन, 150 रुपए का, जबरदस्त क्वालिटी का, अरे नहीं महंगा है वो पेन, बहुत अच्छा है, अच्छा है बोलिए क्वालिटी बोलिए, झूठ के साथ ही देखो, उन्हें क्या बोलता, अच्छा एक काम लास्ट कितने में दे रहे, भाई देखिए 150 तो कीमत है इसकी, अब आप अपने हैं कल देते, अब बाकी के सब पराए हैं, क्या क्या बोलते हैं मानू खरीदें, आप अपने हैं बोल के जो है आप जो है 120 दे दीजिए, अरे 120 80 ले लीजिए आप, अरे नहीं क्या बोलते हो पल क्या बोलते पलथन क्या बोले नहीं पड़तल नहीं पली गई बोलते ना पड़ता ही नहीं, मैं खुद होलसेल में जो है 100 में खरीदा, 20 रुपए तो मुनाफा होना भाई, किराया हो रहा है, झूठ बोल रहा, 50 रुपए में लाया पेन, हराम कर लिया नहीं हलाल कारोबार को, झूठ बहुत ज्यादा है। और भी बहुत चूज, जमीन साफ फेस पे है, देखो जमीन ऐसी जमीन है, एक साल में आप करोड़ों आते आपके बिल्कुल सामने है, मार्केट है वो है, जाके देखे तो क्या की हालत, हकीकत कुछ है और बोला कुछ उन्हें, क्यों बोले तो मैं खरीदना मुझे जमीन प्लॉट खरीदना मुझे, जबरदस्त प्लॉट है, आप सही टाइम पे आया बोल दिया, अरे ले रहा उसको लपेट में, सही टाइम झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ, क्यों एक प्लॉट बेचने के लिए सिर्फ, अल्लाह बचाए भाई झूठ से, नहीं तो झूठ बहुत ज्यादा है, झूठ से बचना चाहिए, झूठ से बचना चाहिए, अल्लाह मुझे और आपको झूठ से महफूज रखे। मोमिन झूठ नहीं बोलता है, मुनाफिक की निशानी है कि वो झूठ बोलता है, मोमिन क्या करता है सच बोलता है। इसी तरीके से अमानतदारी, ये भी जो है अच्छे अखलाक में से है, और अल्लाह तबारक व तआला ने इसका हुक्म दिया, इन्ना अरदना अमानत अल समावाति वल अर्दी, कुरान मजीद की मशहूर आयतें हैं ये, और इसी तरीके से नबी अलैहिस्सलाम की हदीसें भी मौजूद हैं, और कुरान मजीद की वो भी मशहूर आयत, इन अल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा, के अल्लाह का ये हुक्म है कि तुम अमानतों को उनके अहल तक पहुंचा दो, जिसकी जो अमानत है वो आप अमानत, अमानत में खयानत करना मोमिन का शेबा नहीं है, ये मुनाफिक की पहचान है कि वो वइदा तुमीना खाना, जब अमानत रखी जाती है तो क्या करता है खयानत करता है। और अमानत में एक चीज ये भी है, जरा गौर से सुनिए, शादीशुदा लोग, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्न मिन अअज़मिल अमानति इंदल्लाह यौमल क़ियामा अर्रजुलु यफ़्ज़ी इला इमरातिही व तफ़्ज़ी इलैही थुम्म यंशुरु सिर्रहा रवाहु अहमद। सुनते हदीस ये, पता नहीं सुने नहीं सुने आप लोग, अक्सर लोग शायद नहीं सुने हैं हदीस, नबी सल्लम फरमाते हैं सबसे अजीम अमानत अल्लाह ताला के नजदीक ये है, क़ियामत के दिन आदमी अपनी बीवी से मुलाकात करता है और बीवी अपने शोहर से मिलती है, यानी हम बिस्तरी, फिर वो क्या करता है अपनी बीवी के राज को बाहर पेश कर फैलाता है, जो रात में मुलाकात हुई वो बताता है लोगों को, ये सबसे बड़ा गुनाह है क़ियामत के दिन अल्लाह के, फिर से अमानत थी कि तुम्हारी बीवी के अय्यूब पर पर्दा डालो, दोस्तों में जाके पूरा बोल दिया, हाँ भाई क्या हुआ वलीमा खाना नहीं खाना, वो एक मसला है ना, खिलवत हो गए तो वलीमा हलात हो जाता, दोस्ता बैठ के पूरा पूछते उससे, बोल भाई अब क्या भाई अपने तो दोस्ता थे ना, बोल पूरा, उन्हें पूरा बोलता, ला हौला, शर्म हया की हदों को पार कर दिया इन दोस्तों ने, पूरा सुनाता क्या हुआ शुरू से आखिर तक, बेहया नहीं है ये, नबी सल्लम की हदीस है, अल्लाह से डरे, बीवी किसकी आपकी, अमानत है या नहीं आपके पास, किसी की बेटी को निकाह करके लाए हैं आप अपने घर में, वो पर्दे वाली है, वो बेटी है किसी की, वो बाहया है, आपकी बीवी है, किसकी बीवी आपकी बीवी है, इल्ला ये कि डॉक्टर के पास कोई मसला है वहां बताना, या फतवा लेने के लिए किसी काजी के पास कोई मसला बताना, आलिम के सामने इट्स डिफरेंट, वो अलग है, मैं बात कर रहा हूं कि जहां जरूरत नहीं है हाजत नहीं है वहां जो है ऐब ऐब बताना, उसका पूरा बताना, पूरी हदीस के अल्फाज है, समझ गए आप मैं क्या कहना चाह रहा हूं, हदीस का मतलब क्या है, अल्लाह ताला इससे महफूज रखे। तो अमानत में खयानत करना बहुत बुरी चीज है, अमानतदारी ये अच्छे अखलाक। तीसरी चीज अफाफ, यानी हराम चीजों से अपने आप को बचाना, पाक दामनी उर्दू में जिसको कहते हैं, पाक दामन
مرد پاک دامن عورت یہ اچھے اخلاق ہیں. اپنے دامن کو پاک دامن پاک رکھنا مطلب حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا, فحش اور حرام سے. بچی جو ہے حرام چیز سے جیسے زناکاری ہے, یا لڑکیاں آپس میں جو حرام کام کرتی ہیں اس سے اپنے آپ کو بچانا, یا اس کے علاوہ جو بھی حرام طریقے ہیں اس سے اپنے لڑکا اپنے آپ کو بچائے حرام راستے سے, حلال طریقے پر عمل کرے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے حرام چیزیں لڑکیوں میں لڑکوں میں پھیلتی جا رہی ہیں, ٹھیک ہے. جیسے زنا ہے نعوذ باللہ من ذالک عام ہوتا جا رہا ہے, تعجب ہوتا ہے سن کر. ایسے ایسے واقعات آتے ہیں جہاں والدین پریشان ہو جاتے ہیں, لڑکی کا رشتہ آ گیا, لڑکی کے رشتے کا کوئی کمی نہیں ہے لڑکے میں, لیکن لڑکی انکار کر رہی ہے کہ میں نہیں کروں گی اس سے شادی. معاملے کی تحقیق کی جاتی ہے, والد پریشان ہو جاتے ہیں, بھائی آخر کیا کمی ہے بولو بیٹے, نہیں میں نہیں بتا سکتی ہوں, یہ بچہ مجھے پسند نہیں ہے. پھر کیا ہے مسئلہ, کچھ اور ہے مسئلہ, کچھ اور ہے کہ اس کا کسی اور آدمی سے ناجائز تعلق ہے, یا کسی اور لڑکے کو اس نے اپنا سب کچھ دے دیا ہے, زبان دے دی, اپنی عزت اتار کے رکھ دی وہاں پر. اب وہ کہتا ہے کہ بھائی تم اس سے شادی کرو, اب وہ ہر جگہ انکار کر رہی ہے جب تک کہ اس لڑکے کا رشتہ نہ آ جائے. یہ عفاف نہیں ہے, پاک دامن نہیں ہے, یہ ناپاک دامن ہوتا ہے. اپنے جسموں کو, اپنی عزتوں کو, اپنی دامن کو بچا کے رکھنا کس سے, حرام کاری سے. شادی ہوتی ہوتی, لڑکے کی بھی ہوتی لڑکی کی بھی ہوتی, بچا کے رکھنا. لیکن دشمنان اسلام نے فحاشی اتنی پھیلا دی ہے فلموں کے ذریعے, سیریلز کے ذریعے, گانوں کے ذریعے کہ لڑکی آپس سے باہر ہوگی. اور اس میں سب سے زیادہ قصوروار کون ہے معلوم ہے؟ کون ہے؟ والدین. اتنی آزادی دے دی لڑکیوں کو لڑکوں کو, جاؤ بیٹے عائش کرو, بچی کہاں جا رہی ہے, کہاں آ رہی ہے, فون میں کیا ہے, کیا دیکھ رہی ہے, کس سے بات کر رہی ہے, کہاں جا رہی ہے, اسکول ہی جا کر واپس, کالج جا کر ہی واپس آ رہی ہے, کہیں اور جا رہی ہے, نہیں پتا. بے حیائی پھیل گئی ہے نعوذ باللہ من ذالک. کالج جاتی ہے باپ کو پتا ہی نہیں ہے کہ وہ لڑکے کے ساتھ اس کے دوست کے کمرے میں جا کے آئی. کتنے واقعات نعوذ باللہ من ذالک, شرم و حیا پتا نہیں کہاں پھینک کے رکھ دیا لڑکیوں نے آج کل. پھر کیسے شادی اس کی, شوہر کا حق کیا دے گی وہ, جس نے حرام میں پوری زندگی اپنی جوانی تباہ کر دی, اپنی برباد کر دی. کیسے کیسے واقعات آتے ہیں, کیسی کیسی چیزیں آتی ہیں سننے میں, نعوذ باللہ من ذالک. پاک دامنی اچھے اخلاق ہیں, اپنے دامن کو نوجوان لڑکے نوجوان لڑکیاں بچا کے رکھنا. لڑکوں سے میں کہہ رہا ہوں بچ کے رہنا, بچیوں سے, بچی ادھر ادھر رہنا بچا. شادی کرتے آپ کے ماں باپ انشاءاللہ, اچھی بچی سے کرتے, اچھی بیوی لا کے دیتے آپ کو انشاءاللہ, بچیوں سے دور بھاگنا, اور بچیاں بچوں سے دور بھاگنا, کروڑوں میل بھاگنا, دنیا کوئی دور دور نہیں. وہ چاہے سہیلی کا بھائی ہو, سہیلی کا ماموں ہو, کوئی بھی ہو, نہ محرم ہے نہ خلاص, مع السلامہ. بچا کے رکھنا اپنے دامن کو. یہ سہیلی سہیلی کا بھائی یہ خطرناک پلاننگ ہوتی ہے, پوری خطرناک پلاننگ ہوتی ہے, اپنے رپس میں لینے کی جس کو بولتے ہیں, اپنے گھیرے میں لینے کی. اپنے آپ کو بچا کے رکھیے, پاک دامنی بہت اچھی چیز ہے. دامن کو بچا کے رکھیے, دامن کو بچا کے رکھیے, دامن کو بچا کے رکھیے. اللہ تعالیٰ ہمارے بچیوں کی حفاظت فرمائے, بہت تکلیف ہوتی ہے واللہ کہہ رہا ہوں, ہماری لڑکیوں کی, ہماری بچیوں کی, مسلمان بچیوں, نوجوان بچوں کی حفاظت فرمائے. اور آپ لڑکوں سے گزارش کرتا ہوں آپ بھی بچ کے رہیے, حرام کاری سے بچے رکھیے, شادیاں کیجیے. بزرگ جو والدین ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں شادیوں کو مشکل مت بنا دیجیے کہ بچے بھاگنے لگے شادیوں سے. شادی آسان کیجیے, اپنی بیٹی کی شادی آسان کیجیے, اپنے بیٹے کی شادی آسان کیجیے. اس کو ایسا مشکل مت بنا دیے کہ آدمی سوچ رہا ہے کہ میں 10 لاکھ کہاں سے لاؤں, لڑکا سوچ رہا ہے میں 10 لاکھ کہاں سے لاؤں شادی کرنے کے لیے, لڑکی سوچ رہی ہے کہ جہیز دینے کے لیے نہیں ہے, پتہ نہیں کیا کیا نہیں ہے, کہاں سے کب ہوگی میری شادی. شیطان اس کو حرام راستہ نہ دکھا دے, اللہ محفوظ رکھے, آمین. اس کے بعد حیا ہے. استفاف میں ایک قرآن کی آیت آئی ہے, سنیے اس کو. استفاف کیا ہے, سبحان اللہ, اپنے دامن کو بچانے میں ایک چیز یہ بھی نقل کی گئی ہے کہ وہ حدیث, اس سے پہلے آیت سے پہلے حدیث بتاؤں. وہ نوجوان سبحان اللہ جس کو ایک خوبصورت اور منصب والی اچھے بڑے گھرانے کی, پیسے والے گھر کی, یا بڑی پوسٹ والی بڑے گھرانے کی عورت یا لڑکی جو خوبصورت ہے, نوجوان کو دعوت دیتی ہے برائی کی, وہ کہتا ہے انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں, نہیں جاتا اس کے پاس, اپنے دامن کو بچاتا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا اس نوجوان کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے تلے سایہ دے گا جس دن کوئی اور سایہ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے پاک دامن میں یہ بھی چیز ہے کہ لوگوں سے مانگنا نہیں, بعض لوگ مانگتے رہتے ہیں پیسے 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 دو, ضرورت ہے مانگتا پھرتا رہتا ہے لوگوں سے, مجھے پیسے دو, اللہ کے نام پہ کچھ دے دو, بھائی اللہ کے نام پہ کچھ دے دو, بھائی آپ بھی دو آپ بھی دو آپ بھی دو, مانگ یہ نہیں, نہیں مانگنا.
बचा के रखना अपने दामन। यहां एक आयत है, जरा सुनिए बहुत गौर से। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जरूरतमंद होते हैं लेकिन पूछते नहीं है किसी से। सुनिए आयत पढ़ रहा हूं मैं, उससे पहले जरूरतमंद है वो, हाजतमंद है लेकिन आपको नजर नहीं आता वो। आप जब तहकीक करेंगे उसकी पता चलेगा ये कितना जरूरतमंद है, लेकिन कभी आपके सामने अपनी हाजत, अपनी जरूरत, अपनी मिस्कीनियत, अपनी फकर फाका को जाहिर नहीं करेगा वो। लोग समझते हैं उसको मालदार, लेकिन वो मालदार नहीं, बहुत मिस्कीन होता है। सुनिए आयत, يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسالون الناس الحافا। سوره بقرہ کی آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ آدمی جو ضرورت مند ہے لیکن پوچھتا نہیں ہے کسی سے، ظاہر نہیں کرتا اپنی ضرورت اپنی مجبوری کو، جاہل سمجھتا ہے کہ یہ مالدار ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ پاک دامن ہے، تعفف، اپنے آپ کو اس نے بچایا ہے مانگنے سے، لوگوں سے نہیں مانگتا ہے لوگوں سے، تو جاہل اس کو کیا سمجھتا ہے؟ مالدار، اسی لیے نہیں پوچھ رہا۔ اگر اس کے پاس کچھ کمی ہوتی تو ضرور پوچھتا تھا لوگوں سے، لیکن کمی نہیں پوچھتا ہے وہ کسی سے، کیونکہ وہ تعفف ہے اس کے نزدیک۔ تعرفہم بسیماہم، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے، اے نبی، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے آپ اس کی نشانیوں سے اس کو پہچان سکتے ہیں کہ وہ ضرورت مند ہے یا نہیں۔ لا یسالون الناس الحافا، لوگوں سے مانگتے پھرتے نہیں ہیں یہ لوگ، یہ بھی پاک دامن ہے۔ اسی لیے چیک کیجئے اپنے رشتہ داروں میں کہیں ایسے لوگ تو نہیں ہو جو زکات کے مستحق ہیں، لیکن آپ کو نہیں معلوم، آپ سمجھ رہے ارے ہم سے زیادہ مالدار ہیں، آپ کو نہیں پتا ان کے گھر کے حالات، کیونکہ انہوں نے کبھی ظاہر نہیں کیا ہے آپ کے سامنے۔ چیک کیجئے اپنے پڑوس میں کہیں، آپ کے دوستوں میں کہیں ایسا تو نہیں ہو جو ضرورت مند ہے، لیکن آپ کو نہیں پتا وہ ضرورت مند ہے، کیونکہ اس نے کبھی نہیں بولا ہے کہ میرے پاس پیسوں کی کمی ہے۔ اس کو پہچاننا یہ آپ کا کام ہے، نہیں پہچانیں گے تو اللہ قرآن میں کہتا ہے یحسبہم الجاہل اغنیاء، جاہل اس کو سمجھتا ہے کہ وہ مالدار ہے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ پتا کیجئے دوستوں میں، رشتہ داروں میں، پڑوسیوں میں کوئی ضرورت مند تو نہیں ہے۔ کیا ہے ہمارے پاس ضرورت مند؟ کوئی جو ہمارے دروازے پر آئے، کھٹکھٹائے ہمارا دروازہ، ہمارے پاس آئے، ہم کو فون کرے، بولے مجھے پیسے دو، ہم سمجھتے ہیں یہی ضرورت مند ہے۔ بہت سارے ضرورت مند ایسے ہوتے ہیں اللہ کے نیک بندے جو سامنے ظاہر نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلیے اسی طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث جس میں آپ نے فرمایا الید العلیا خیر من الید السفلا، اوپر کا ہاتھ نیچے کے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ وابدا بمن تعول وخير الصدقه ظاهرن، بڑا لمبی حدیث ہے جس میں جو ہے پاک دامنی کی فضیلت یا اس کی اہمیت آئی ہے۔ اس کے بعد کتنی چیزیں ہو گئی؟ اسلامی اخلاق میں سچائی، امانت داری، پاک دامنی، چوتھی چیز حیا۔ حیا مطلب شرم، اللہ سے شرم کرے، خطبہ ہوا تھا نا، یاد ہے؟ حیا کس کو کہتے ہیں؟ حیا، حیا یعنی شرم۔ شرم کس کو کہتے ہیں؟ ایک ایسے اخلاق ہے، ایک ایسی صفت ہے جو انسان کو اچھے کاموں پر ابھارتی ہے، برے کاموں سے روکتی ہے۔ مومن مرد، مومن عورت، مسلمان بچہ، مسلمان بچی با حیا ہوتے ہیں، بے حیا نہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انا مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولى اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، رواہ البخاری۔ بخاری شریف کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں نے نبوت کے کلام سے جس چیز کو پایا ہے اس میں ایک یہ بھی ہے کہ جب تم شرم نہ کرو تو کچھ بھی کرو، شرم نہ کرو تو کچھ بھی کرو، مطلب بے شرم ہو تو کچھ بھی کرتا ہے، یعنی بے شرمی نہیں ہونی چاہیے، با حیا با شرم ہونا چاہیے مومن، ٹھیک ہے۔ اور میں نے بتایا نا شرم و حیا کس کو کہیں گے؟ جو انسان، وہ صفت جو انسان کے دل میں ہوتی ہے اس کو اچھے تعریف کیے جانے والے کاموں پر ابھارتی ہے، اور برے اللہ کو ناراض کرنے والے کاموں سے کیا کرتی ہے؟ روکتی ہے۔ تو اب کون با حیا ہے، کون بے حیا ہے، اس تعریف سے سمجھ لیجیے آپ، ٹھیک ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی ایمان و بدع و سبعون شعبہ، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں سب سے افضل کیا ہے؟ سب سے اونچی شاخ لا الہ الا اللہ کا اقرار، اور سب سے ادنا کیا ہے؟ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا، اور حیا بھی ایمان کا ایک جز ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحیاء لا یأتی الا بخیر، الحیاء خیر کلہ، رواہ مسلم۔ حیا پوری کی پوری خیر ہی خیر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا کہ جس نے اپنے ساتھی کو نصیحت کی کہ تم بہت زیادہ شرماتے ہو، کیوں اتنا شرماتے؟ نہیں شرمانا، بنداس نکل جانا، شرم مت کرو، اتنی حیا مت کرو، نصیحت کر رہا تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا، کہا کہ چھوڑ دو، الحیاء من الایمان، حیا ایمان کا ایک حصہ ہے، ایمان ہو تو انسان کی زندگی میں حیا بھی آتی ہے، شرم بھی آتی ہے۔
اور ایک ترمذی کی حدیث ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, یہ حدیث میں نے خطبے میں ذکر کی تھی, استحیوا من اللہ حق الحیاء, اللہ سے شرم کرو جیسے شرم کرنا ہے, اور جس نے اللہ سے شرم کیا اس نے اپنے سر کو اور اس کے اطراف کی چیزوں کی حفاظت کی, پیٹ کی, اس کے اطراف جو شرمگاہ وغیرہ ہے اس کی حفاظت کی, اور آخرت کا جس نے ارادہ کیا دنیا کی زینت کو وہ چھوڑ دیتا ہے, اور موت کو جو یاد کرتا ہے, آخرت کو, آخرت کی فکر کرتا ہے, دنیاوی زینت کو چھوڑ دیتا ہے, یہ سب کام کرنے والا حقیقت میں اللہ سے شرم کرتا ہے. لہذا شرم و حیا ہونی چاہیے, ٹھیک ہے؟ بچیوں میں کم ہو گئی ہے, یعنی ایک چیز لڑکی اور عورت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے زمانے سے, کیا؟ شرم. بنسبت مرد کے یہ صفت زیادہ کس کے اندر ہوتی ہے؟ عورت. بولتے نہیں شرم حیا, جب بھی شرم حیا کا لفظ آتا ہے تو لڑکی کا تصور ہے, بچیوں, عورت, کیونکہ عورت کی صفت ہے یہ خاص. لیکن افسوس کہ آج کے چینلوں نے, فلموں نے, گانوں نے, بے حیائی پھیلانے والے چیزوں نے عورتوں کی, بچیوں کی شرم و حیا کو نکال کے پھینک دیا ہے. اب لڑکی شرماری نہیں, بے شرم ہوگی. اب جب بے شرم ہوگی تو کچھ بھی کر سکتی ہے. شرم ایمان کی علامت ہے, شرم کو باقی رکھنا چاہیے حیا کو. بے حیائی مومن کی صفت نہیں ہے, تو کافروں کی صفت ہے جو خنزیر کھاتے ہیں اور بے حیائی کی حرکتیں کرتے ہیں. ہم حلال کھاتے ہیں, حلال کام کریں, حرام کھانے والے حرام کام کرتے ہیں. ہماری بے حیائی ہماری صفت نہیں ہے. مومن بے حیا کبھی نہیں ہوتا ہے, مومن عورت کبھی بے حیا نہیں ہوتی ہے, با حیا ہوتی ہے, پردے والی ہوتی ہے, شرم والی ہوتی ہے. لیکن ایک بات یہ کہ حیا انسان کو حق بات سے نہیں روکتی ہے, یہ بھی یاد رکھنا. حیا نہیں ہے کہ آپ کو مسئلہ پوچھنا ہے, غسل واجب ہوگا نہیں ہوگا, اب میں مولانا سے کیسا پوچھوں, شیخ صاحب سے کیسا پوچھوں, شرم آ رہی, یہ غلط ہے, یہ شرم نہیں ہے. یہ یا تو علم حاصل کرنا ہے نا, پوچھنا ہے. اور یہ بھی نہیں کہ عورت جو ہے دین کی تعلیم حاصل نہ کرے, مجھے شرم آ رہی ہے, میں کیسے علم حاصل کروں. نہیں, امہات المومنین آتی تھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوالات کرتی تھی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام حید و نفاس کے مسائل پوچھتی تھی, ٹھیک ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام جواب دیتے تھے. تو اس کا مطلب وہ حیا نہیں ہے, حیا والی تھی, لیکن وہاں علم حاصل کرنا, کیونکہ عمل ہے, وہاں حق ہے, حق معلوم کرنا. حق معلوم کرنے والی لڑکی بے حیا نہیں ہوتی ہے, اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. چلیے, اسی طریقے سے شجاعت, بہادری, یہ بھی جو ہے اچھے اخلاق میں سے ہے. اس کے اپوزٹ کیا ہے؟ بزدلی. مومن بزدل نہیں ہوتا ہے, مومن وہ ہوتا ہے کیا؟ بہادر ہوتا ہے, بہادری. اور میں عورتوں سے گزارش کروں گا یا والدین سے, اپنے بچوں کو بہادر بنائیں. بہادری معلوم ہے نہیں, شجاعت, شجاعت بولتے ہیں, بہادر, ڈرپوک, بزدل, سو جا بڈا آ جاتا, سو جا بڈا آ جاتا, بچپن سے بول بول کے سلائے, باہر آواز آئے تو ڈر رہا, گاڑی کی آواز سے ڈر رہا, بڈا آئے تو سوتا کہاں سے ہے, کہاں سے لا لیجیے. اب بچے جیسے میں بڈا, اور بھی کیا کیا ہوتا ہے, کیا بولتے ہو, اللہ کیا, اللہ کا ہو, یہ کیسا رہا ہے بھائی, یہ انور بھائی کہاں سے آیا جی, شیخ عجیب ہے نہیں, اللہ کا فضل آتا سو جا بھی, اللہ کا فضل ہونا, بچوں کو بھی ہونا, ہم کو بھی ہونا, سب کو ہونا, یہ اللہ کا فضل کیا ہے بھائی. فضل کس کو بولتے معلوم, رحمت اللہ کی, بارش اللہ کا فضل ہے, آنا نہیں آنا, رکو بارش, دیکھ اللہ کا فضل ہے, رمضان اللہ کا فضل ہے, پیسے اللہ کا فضل ہے, دین توحید اللہ کا فضل ہے, اللہ کا فضل نہیں بولنا, کیونکہ بچہ سن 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 کے بڑا ہو رہا, فضل نہیں ہونا بول رہا, سمجھ رہے ہیں, اللہ کا, امی بولے اللہ کا فضل آتا سو جا بول کے ڈرا ہے, بچہ بڑا بول کے ڈرا کے کیا بول رہا, فضل نہیں ہونا بول رہا, بولتا نہیں بولتا, کیا کیا سکھاتے نہیں. اصل مسئلہ کیا ہے, مدر ورڈ پرابلم, کہاں سے نہیں, اصل میں یہ بولتے رہتا ہوں, میں سوچتا ہوں کہاں سے لانا, بھائی یہ بچے خراب ہو رہے ہیں, ماں, ماں کیوں ایسا بول کے, اللہ کا فضل کیوں, ماں کے اندر پرابلم, یہ ماں کے اندر پرابلم کہاں سے آیا, انہیں پہلے بچی تھی, ان کے اماں باپ دیکھ رہے ہیں, مدر بورڈ سوچتے ہو رہا ہوں, اوپر سے آ رہا, میں میری بیوی, اگر ہم بچوں کی صحیح تربیت کریں گے, علم حاصل کریں گے, صحیح تربیت کریں گے, ہمارے بچوں کے بچے, بچوں کے بچے, بچوں کے بچے, سب صحیح راستے پر رہیں گے. اگر ہم دین سے دور رکھیں گے تو سو جاؤ بڈھا, بڈھا سلائیے بچوں, ڈر نہیں بٹھانا بچوں میں, ڈر نہیں بٹھانا, بزدل ہو جاتا بچہ. شجاعت جو ہے بہادری ہے, بچے میں بزدلی نہیں لانا, بزدلی مومن کی صفت نہیں ہے. اچھے اخلاق کیا ہے, مومن بہادر ہوتا ہے, جب کبھی اللہ کے راستے میں قربانی پیش کرنے کی ضرورت پڑے وہ تیار رہتا ہے. ٹھیک ہے, کتنے ہو گئے, کن رہے نہیں, بولیے, انعام لیجیے, ہاتھ اٹھائیے, جو اب تک بتایا اس میں سے تین بتائیے, اٹھیے بیٹا, آخری کا لائن, اچھا اشارہ, اچھا بہادر ہونا,
हयादार होना। हाँ सच बोलना, आ जाइए। इंग्लिश उर्दू? इंग्लिश बेटा, बहुत अच्छा बेटा, अच्छा। इन्होंने जो छोड़ा वो बोलिए जी। ये तीन बताए, सच्चाई और हया और बहादुरी। इसके अलावा क्या बोले हम? हराम से बचना, अमानत। हो गए भाई किताबें। हाँ कर्म कितने हो गए टोटल? पांच हो गए ना, सच्चाई, अमानतदारी, हया, पाकदामनी, बहादुरी और एक है कर्म। कर्म किसको बोलते हैं मालूम है? सखावत, खिलाने पिलाने वाले, खिलाने पिलाने। कर्म बोलते ना, कर्म वाले। क्या बोलते कर्म को भाई उर्दू में? अरबी में कर्म मतलब खिलाने पिलाने वाले, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले। बुखल का अपोजिट है कर्म, दिल वाला। बोलो वो बखीली कंजूसी मालूम? कंजूसी का अपोजिट है। तो मोमिन क्या होता है? खर्च करने वाला होता है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवदुन नास, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में सबसे ज्यादा खर्च करने वाले थे। और जब रमजान आता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जूद और करम और ज्यादा हो जाता था। तेज हवाएं या आंधी जो चलती है उससे भी तेज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रास्ते में खर्च करते थे। तो मोमिन बखील नहीं होता। यही बात यहां भी बयान की गई। अल्लाह तआला ने कुरान में फरमाया, الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانيه فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون। ईमान वाले तो वो हैं जो लोग रात और दिन छुपकर और ओपनली अल्लाह के रास्ते में अपना माल खर्च करते हैं। इन लोगों के लिए अपने रब के पास अजर है और ये लोग, इन लोगों को न डर होगा क़यामत के दिन और ना ये गमजदा होने वाले हैं। करम का मतलब समझ में आया? खिलाने पिलाने वाले। ठीक है, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस सुनिए, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयुकरिम ज़ाइफहु, जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखते हो वो अपने मेहमान की ज़ियाफ़त करे। करम वही खिलाएं पिलाएं। फल युकरिम, वहां करम का लफ्ज़ है, फल युकरिम ज़ाइफहु, मेहमान की ज़ियाफ़त करे। मेहमान की ज़ियाफ़त ईमान में से है और ये करम की सिफत है। मोमिन मेहमान नवाज होता है, मोमिन दिल वाला होता है। ये नहीं मैं खाता हूं अकेला, मेरी बखील नहीं होता है मोमिन, क्योंकि बुख्ल की मजम्मत कुरान में आई है, या बखलून हो या मुरून अन्नास बिलबुख्ल। ये लोग जो है खुद बकील होते हैं और लोगों को बकीले का हुक्म देते हैं। बाज़ लोग मुसलमानों में, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, अल्लाह ने बड़ी दौलत दी है, पैसा दिया है, लेकिन कंजूस बकील, खर्च करने आते नहीं। ये मोमिन की सिफत नहीं है, मोमिन करम वाला होता है। सहाबा की जिंदगियां देखिए, क्या करम था भाई उनके पास। नबी सल्लम के बारे में खुद हमारे आता है, कभी उनके पास कोई भी चीज होती, कोई पूछता तो दे देते थे। क्या करम है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, घर की सारी चीजें अल्लाह के रास्ते में लाके, मेहमान आता तो खुद भूखे रह के मेहमान को खिलाते थे। खिलाते थे नहीं खिलाते? हमारे पास चाय, क्या है? चाय। एक जहीन आदमी को एक आदमी दावत दिया करते, एक जहीन आदमी को कंजूस दावत दिया, दावत बोले तो आइए आइए घर पे आइए, बोला घर पे गया। ऐसी बता रहा हूं मैं वाकया, ताकि बताऊं कि जो है लोग कैसे बखील होते हैं। देखिए उसने कहा, मुझे साहब चाय या कॉफी? नहीं चाय या ठंडा, ऐसा पूछा। मुल साहब, या वो भी मुल साहब थे शायद, जुमले ऐसे आए हैं उसमें, मुल साहब चाय या ठंडा? इन्होंने बोले खाने से पहले ठंडा, खाने के बाद चाय। उन्हें खाने से भाग रहा था, दोनों में से एक बोलते मुल साहब, बोल के बोला या तो ठंडा पूछेंगे या तो चाय। ठंडा हो तो जूस ला के पिला दो, तो चाय बोल चाय ला के पिला दो। नबी सल्लम की वो हदीस आपको मालूम, ज़ियाफ़त के बारे में बहुत सारी हदीसें हैं। बहरहाल करम जो है अच्छे अखलाक है, करम वाला होना चाहिए, क्योंकि हम अल्लाह के रहा। इंसान क्या खाता भाई, कितना खाएगा इंसान, कितना पिएगा, कब? उसके खाने पर आपको अजर मिलेगा, उसके पीने पर आपको अजर मिलेगा, और आप अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करें कम नहीं होगा। सुभान अल्लाह, आदमी क्या लेके जाएगा दुनिया से माल। ये अल्लाह ताला रिस्क में बरकत होती है। और नबी सल्लम की वो हदीस है, तुम्हारा खाना अल्लाह से डरने वाले खाएं। क्या हदीस है? तुम्हारा खाना अल्लाह से डरे। ये करम की सिफत देखिए सलफ में। हम्माद बिन अबी सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है, रमजान के महीने में रोजाना 5,000 लोग उनके दस्तरखान पे इफ्तार करते थे। यह है करम। कितने? 5,000 लोग। हमारे पास एक आदमी भी खाना बड़ी बात है। अल्लाह से डरे हम, ये सिफत अपने अंदर पैदा करें, और बिलखसूस सारे लोग, हम जो दर्श देते हैं हम भी करम वाले होना, खिलाने पिलाने वाले होना। ऐसा नहीं कहते मुल साहब के पास कभी बिरयानी खाया क्या? पूछते लोग हम खिलाना ज्यादा। मुझे बहुत अच्छा लगा एक वो लड़का
जिसने जो है अपने दोस्त को मंदी की दावत दी। सुनिए गौर से, हाँ, मंदी की जिद्दा का वाक्या, दावत दी, यमनी बच्चा है, मंदी की दावत दी। अब उन्हें इंडियन था, उन्हें क्या बोला, नेक्स्ट मेरे पास। उन्हें कह रहा क्या नेक्स्ट, नेक्स्ट मेरे पास फिर तुम, अरे नहीं अब मेरे आपके पास खाया ना मैं, नेक्स्ट मेरे पास आना। उन्हें बोला नहीं नेक्स्ट क्या समझ रहे तुम, क्या मैं बदले के वास्ते खिला रहा हूँ, नहीं नेक्स्ट तुम आना फिर, उसके बाद भी फिर आना, उसके बाद आते रहना तुम। बोला ऐसे ही बोला उन्हें जिदा, वो परेशान क्योंकि हिंदुस्तानी दिमाग था यहाँ का। उन्हें बोला खिलाए तो खिला, अरे दावत दो भाई, उन्होंने मेरे को दावत दिए थे वहाँ, उन्होंने दावत दिए थे, इन्होंने दावत दे रहे, उन्होंने दावत नहीं दिए तो नहीं देते ना। ऐसा माँ कैसी सहनियत है, बोलो मिसाल करो, मैं समझो किसकी, मैं समझो ये बच्चे को बुला के अच्छा खिलाया पिलाया घर में, अभी ना बोलते अरे यासर साहब खिलाए थे भाई, उन्होंने आप जब भी इंडिया आए तो फोन बोलिए भाई कब आ रहे हैं आप इंडिया, अब इंडिया आए तो इन्होंने भी क्या कर रहे हैं मेरे को, आइए भाई। अब घर में जाके बोल रहे अम्मी उन्होंने यासर साहब मेरे को खिलाए थे, अच्छा तो उनको खिला, अगर मैं इनको पूछ के नहीं देखा समझो जिद्दा में, इन्होंने भी मेरे को इंडिया में पूछ के नहीं देखा, ये कर्म है, ये खिलाना हो आप खर्च करो अल्लाह के रास्ते, मेहमान नवाज होता है मोमिन, मोमिन मेहमान नवाज होता है। साहबा की पूरी जिंदगी देखिए कितना अल्लाह वाले थे, कितने वाले, आज भी उसका देखिए, जाइए मस्जिद नबवी, पकड़ पकड़ के दफ्तरे इफ्तार पर ले जाते हैं आपको लड़के छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे, चलो हमारे पास इफ्तार करो, चलो हमारे पास इफ्तार करो। ये तो इफ्तार एक मिसाल, रमजान का मौका इसलिए कह रहा हूं, बहरहाल मोमिन कर्म वाला होता है इसमें कोई शक नहीं है, मोमिन कर्म वाला होता है, लिहाजा हम बकीली कंजूसी अपने दिमाग से अपने जिंदगी से निकाल दें। क्यों? क्योंकि माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करेंगे, अल्लाह उसमें बरकत देगा। बरकत भाई बरकत, आज बचा बचा के रखते, क्या करते बचा के लिए, आप 100 रुपए दीजिए अल्लाह 1000 रुपए का इंतजाम करा देता, अल्लाह 1000 रुपए का इंतजाम करा देता, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मान कसा मालुम मिन सदका, वो माल जो अल्लाह के रास्ते में खर्च किया जाता है वो कम नहीं होता। ये चंद सिफात हैं जो अच्छे अखलाक की सिफात हैं जो एक मोमिन में होना चाहिए। इसके अलावा कुछ और हैं जो इंशाल्लाह कल हम पढ़ेंगे, और इस्लामी आदाब किसको कहते हैं, उनमें क्या चीज़ें मुसलिम रहमतुल्लाह ने हदीसों की रोशनी में पेश की हैं, उसको भी कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला मेरे अंदर आपके अंदर अच्छे अखलाक पैदा फरमाए, अल्लाह ताला ये जितने अच्छे अखलाक की जो तालीम हमें इस्लाम ने दी है ये तमाम अतम दर्जे से हम अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें, अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन।